की सबसे बड़ी नेमत है कि जब इंसान सेहतमंद और तंदुरुस्त होता है खाले के कानात मालिक जितना भी हमारे मुसलमान भाई बहनें जितना भी इंसान दुनिया में जहाँ कहीं भी है घरों में है अस्पतालों में है किसी किस्म की मर्ज़ में मुबला है जो आज कल बीमारी डेंगी निकली हुई है इसमें मुब्तला है अल्लाह रब्बुल सब को सेहत काम मिला आजिला नाफियात और फरमाए हसा ने तबीयत बहुत है। दुआ फरमाएँ के अल्लाह रब्बुल रबुज़त सैदल के सदके और जहाँ जहाँ तक आवाज़ जा रही है किसी मुसलमान बहन भाई के आमीन के सदके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे भी सेहत अता फरमाए कुर मजीद में रब तला इरशाद फरमाता है कि लजन माना क्या बंदे गमगी ना हो बेशक तेरा रब तेरे साथ है और वैसे मौजू तो बनता है अलिया कराम का हजूर हौस आज़मरदी तको आपकी बड़ी ग्यारवी शरीफ इसी महीना को क्या सानी में लेकिन वो मौजू बहुत तवील है थोड़ा सा आपको शुरू में सुना भी दिया गया है ये जो आया मुबारक मैंने तिलावत की है इसके मातहत जो मैंने आपसे बातें करनी है वो बातें ज़रा सख्त भी हैं तलब भी है और इन बातों की हम सबको ज़रूरत भी है मतलब कि इंसान बड़ा हो जाए उसकी तरबियत ना हो तो वो किसी खाते का नहीं है इंसान बड़ा हो जाए जवान हो जाए और तालीम हासिल ना करे तो वो भी किसी खाते में नहीं है इंसान और जानवर में जो फ़र्क आता है ना वो शौर का आता है मतलब कि इंसान के अंदर शौर है अक्ल है एहसास है जानवर के अंदर ये नहीं अगर हम में से कोई बंदा समझदार भी है अक्लमंद भी है शार भी रखता है लेकिन उसके बावजूद भी अगर उसके अंदर एहसास नहीं है तो फिर उसको सोचना चाहिए कि मेरा ज़मीर मुर्दा हो अब मैं अंदर से मर गया हूँ और फिर इसी के माता इसी के साथ दूसरी बात यह है कि जब हम अपनी आस और अपनी उम्मीद बंदों से जोड़ते हैं ना तो हम हमेशा मायूस लौटते हैं क्या ये कम है कि रब तला ने फरमा रखा है क्या मेरे बंदे गमगीन नहीं होना परेशान नहीं होना टेंशन नहीं लगे किसी बात फिक्र नहीं करनी ये नहीं सोचना कि आज खाना खाया कल कहाँ से खाऊंगा ये नहीं सोचना कि मेरे पास घर नहीं है कहाँ से आएगा कहाँ रहूँगा लिबास कहाँ से आएगा पैसा कहाँ से आएगा कारोबार कैसे लगेगा कैसे चलेगा ये तूने नहीं सोचना रब तला फरमाता कि तू बेफिक्र हो जा टेंशन न रहे किसी बात है इन लाना तेरा रब तेरे साथ है तो जब हमारा ईमान और हमारा यकीन कामिल हो जाएगा इस बात पर कि रब हमारे साथ है तो फिर हम कभी मायूस नहीं होंगे अभी मैं किताब में पढ़ रहा था कि एक बंदे ने लिखा कि अगर क़यामत के दिन रब ताला मेरे आमाल का फैसला मेरी माँ के हाथ में दे दे तो मेरी माँ कभी मुझे जहन्नम नहीं जाने देगी तो फिर उसमन में किसी साहिब अकल ने लिखा कि जब एक माँ अपने बच्चे से इतना प्यार करती है अगर उसको ये फैसला करने का इख्तियार मिल जाए तो वो अपने बच्चे को जहन्नम नहीं जाने देगी तो वो जो रब सत्तर माओ से भी बढ़ के प्यार करता है वह अपने वो अपने बंदे को जहन्नम में कैसे जाने देगा अब ये बात हम सुनते हैं कि रब ताला सत्तर माओ से भी बढ़ के प्यार करता है अब यहाँ पर ये बात नहीं है कि सिर्फ सत्तर माइल ये कम अज कम है कम अज कम मकदार छोटी से छोटी मकदार लेना सत्तर माइल ज़्यादा पता नहीं कितनी माओ जितना प्यार करता है रब तला अपने बंदों से वो तो फरमा रहे जनी अल्लाह ला बंदी तो टेंशन न ले तेरा रब तेरे साथ है क्या हुआ तुझे सब छोड़ गए तो क्या हुआ अगर लोगों ने तुझे पूछना छोड़ दिया क्या हुआ अगर लोगों ने तुझे तेरे बुरे हालात में तुझे अकेला छोड़ दिया तो क्या हुआ साहिब अगर हमारा रिज़क हमारे बहन भाइयों के हाथ में होता हमारे रिश्तेदारों के हाथ में होता हमारे दोस्तों के हाथ में होता हमारे हमसायों के हाथ में होता हमारे मुसलमान जो इंसान है अगर इंसान का रिजक इंसान के हाथ में होता ना तो आज सारे मर चुके होते रब तला ने सब चीज़ का इख्तियार लोगों को दिया लेकिन रीज़र का इख्तियार अपने पास रखा वो रब जिसको जैसे जिस तरह जितना जब देना चाहे वो दे सकता है